एक बार की बात है, एक तोता तूफान में उड़ रहा था। तेज हवाओं ने उसे काबू से बाहर कर दिया और वो सीधा बर्फ पर आ गिरा। पास ही एक पेंगुइन था। उसने हैरानी से तोते को देखा और करीब आया। तोता कमजोर था, सर्दी से कांप रहा था। पेंगुइन ने उसकी मदद की और यूं उनकी दोस्ती शुरू हुई। वक्त के साथ वो एक दूसरे के साथ खेलने लगे, मगर एक दिन एक अकाब तोते पर हमला करने आया। पेंगुइन ने बहादुरी से उसे चुकमा दिया और तोते को बचा लिया। कुछ दिन बाद एक जहाज आया और तोते को वापस ले जाने लगा। वो उदास था, मगर जाना जरूरी था। पेंगुइन खामोशी से उसे जाता देखता रहा। यह दोस्ती हमेशा याद रखी गई।